जायदाद इस्तेमाल का हक देता है अक्सर किराए के बदले किराएरशिप जब कोई जायदाद की कीमत करके इसे अपने नाम पर रजिस्टर करवा लेता है तो वो इसका कानूनी मालिक समझा जाता है लेकिन अगर माहे में लीज शरात मौजूद हो तो सूरत हाल मुख्त हो सकती है

टून जैसा कोई पेशीदा वो माली मॉडल हो सकता है दस्तावेजा का जायजा क्यों जरूरी है लेकिन अगर खुद जिसके कागजात पढ़े बगैर साइन कर दिए गए तो कानून की पेशी पैदा हो सकती है आप क्या कर सकते हैं माहे की तमाम शकों का जायजा लें तर्जुमा और कानूनी पेशगी भी लमकी में काबिल वकील या कानून से मशवरा करें अगर दस्तावेज हो या धोखा हो तो अदालत में कार महफूज होता है बीस के असर क्या है तभी मानी रखती है मालिक या मजाज अथॉर के पास जायदाद के कानूनी मिल्कियत वो दस्तावेज साल से सबूत मौजूद हूँ लेकिन अगर जमीन सोसाइटी के पास नहीं तो ये लीज नहीं बल्कि फ्रॉड या गलत नुमाइंदगी है ये जाहिर करता है कि कुछ सोसाइटियाँ बगैर क़ानूनी हैसियत के फ्रॉड लीज करने का दावा करती हैं मेंबर उन पर भरोसा में आकर पैसा लगा देते हैं और बाद में इंकशाफ होता है

आगाही मुहिम चलाई जाए ताकि साधारण न ऐसे फ्राट से बच सके कई किस्में होती हैं और हर किस्म का मकसद और कानूनी ऐसे मुख्तिक होती है आइए उनको खूबसूरत अंदाज में आपको शामिल पेश करता हूँ जायदाद से मतलब आम लीज किराएदार सिर्फ किराया नहीं बल्कि जायदाद वह तका करजात टैक्स मरम्मत इंश्योरेंस अदा करता है ग्रा, ग्रासली मालिक तमाम اخराजात برداشت करता है किराएदार सिर्फ मुकररा किराया देता है डबल नेट लीज किराएदार किराए के साथ टैक्स और इंश्योरेंस भी अदा करता है ट्रिपल नेट लीज किराएदार किराया टैक्स इंश्योरेंस और मरम्मत के अखराज भी उठाता है लीज़ टू वन किराएदार मुद्दत के बाद जायदाद खरीदने का हक हासिल कर लेता है ग्राउंड लीज जमीन लीज़ पर दी जाती है किराएदार इस पर इमारत तामीर कर सकता है इस्तेमाल कर सकता है लेकिन मिलकर जाए इसको नहीं मिलती खूसी अकसाम तजारती या सनती ये तो इससे कोई सोसाइटी से कोई तलुक नहीं है इसलिए इसके ऊपर बात करने से तो अब तक के जो मैंने बताया है मैंने अपनी तहकीक करके मालूम तो तो हासिल करके आपके सामने पेश करता हूँ तो आप जो तो है मेरे वीडियो को लाइक कीजिए तो और सब्सक्राइब कीजिए ताकि और भी लोग इसको देखें पढ़ें और समझें अगर उसमें आपको कोई एतराज़ हो या कोई बात हो तो आप जरूर जो तो है मुझे कंफोम कर सकते हैं मैं आपको उसका जवाब इनशाला दूंगा कोशिश यही है कि सबको फायदा पहुंचे नुकसान से बचें असलकुम व वरकू